दोस्तों ये लड़का रोड ये के बीच लड़का में रोज प्रतिदिन अपने घर के पास कमाल कमाल की पेंटिंग को बना देता है। उसके सारे दोस्त हैरान रह ये जाते क्या हैं। बना लेकिन दिया दोस्तों यार, आज ये छोटी बच्ची डरावनी उस सी लड़के को चीज। हैरान करने वाली है। आज वो लड़का अपने घर के अंदर आराम कर रहा होता ये है। इसी बच्ची बात भी का आज फायदा कमाल उठाकर ये करने बच्ची वाली उसके घर है। के बाहर अपनी स्किल का प्रयोग वीडियो को करते हुए लास्ट जले तक हुए जरूर लकड़ी के देखें टुकड़े मेरे कोयले भाई। को लेकर उस लड़के को डराने के लिए उसके घर के बाहर कुछ ही देर में रियलिस्टिक वाह। सीढ़ियों को बनाकर तैयार कर देती है, जिसे देखकर तो ऐसा लग रहा है कि सचमुच में छोटी सी सीढ़ियां बच्ची के बिल्कुल लिए एक लाइक रियलिस्टिक तो है। उसके बाद बनता ये है लड़की यार। पास वाले घर में जाकर छुप जाती है और उस लड़के के आने का वेट करती है। उसके बाद दोस्तों जो इस लड़के के साथ हुआ उसे देखने से पहले दोस्तों आप लोग तो इन नाचने वाली लड़कियों को तो प्लीज बहुत भर भर के सब्सक्राइब लाइक माय करते हो। चैनल देखते हैं आज अपनी साबान प्यारी के माँ के लिए फैक्ट्स। कौन कौन चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करता है। फिर अचानक ये लड़का अपने घर से बाहर आता है तो उसके हाथ से फोन छूटकर टूट जाता है।